हेलो गाइज। आज की वीडियो आपके लेकर आया है स्क्रीन लॉकिंग साउंड मोड ऑफ कैसे करें। सो गाइज वीडियो स्टार्ट से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। फ़ोन की सेटिंग ओपन करने के बाद आपको साउंड का ऑप्शन आएगा, साउंड ओपन कर लेना है। साउंड ओपन करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आप देखते हैं स्क्रीन लॉकिंग साउंड हमारा ऑन है। तो ऐसे ऑफ करने के लिए क्या करें? तो ऐसे ऑफ करने के लिए बहुत इजीली जो आइकन है, आइकन पर क्लिक करते साथ ही हमारा स्क्रीन लॉकिंग साउंड मोड ऑफ हो जाएगा। तो गैस देख सकते हैं हमारे अभी यहाँ पे ब्लू है, जैसे मैं इसे ऑफ करूँगा ये हमारा व्हाइट हो जाएगा। तो गैस आप देख सकते हैं हमारा स्क्रीन लॉकिंग साउंड हमारा जो आइकन था हमारा ऑफ हो चुका और ये व्हाइट आइकन हो चुका। तो गैस अभी हमारा स्क्रीन लॉकिंग साउंड मोड ऑफ हो गया। सो गैस अब हमारा स्क्रीन लॉकिंग साउंड मोड ऑफ हो चुका। सो गैस वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।